भी लोहे के तार से गला बांधा सरिया वाला तार जो तार होता पतला वाला, उससे बांधी गई है। छत से बांध के। तो आप बताइए सर, आप यहाँ के सीनियर हैं, तो मतलब कैसे क्या होगा ये बताइए। कार्रवाई की जाएगी। ठीक, हिंदुस्तान के पत्रकार से क्या आपकी बात हुई? पत्रकार से बात हुई, आप इधर आइए, आप देखिए ये देखिए हमारी बातचीत ये हुई है कि सर आप यहाँ पे आ जाइए, ठीक है। हमने बुलाया, उनका नहीं क्यों आए, ठीक है। यहाँ पर ये देखिए पुलिस ने जांच पड़ताल की, तो हाँ ये प्रश्न आप हमारा नाम छोड़ो, नाम बताइए। नाम क्या आपका? बॉबी पांडे नाम है मेरा। बॉबी पांडे कहाँ से? राष्ट्रीय सहारा से हूँ। राष्ट्रीय सहारा से बॉबी पांडे जी हैं आप? मैं दुर्गेंद्र अमर उजाला से आप दामोद जी दैनिक जागरण आज अखबार से वास्तव बैठे हैं, ठीक है। अब सुनो, दैनिक जागरण से बैठे हैं कामोद पांडे जी। ये तो आप बोल रहे हो ना, ये पहुंची पुलिस ने जांच पड़ताल की, पहुंची मतलब मेरे घर पहुंची, ठीक है, ये बोल रहा हूँ। और मेरे घर कोई पुलिस नहीं है। तुम कह रहे हो ना? हाँ ये तुम कह रहे हो ना? आप बोल रहे तुम कह रहे हो ना? हम तुमसे थोड़ी पूछेंगे, हम अधिकारी से पूछेंगे ना कि आप गए कि नहीं गए। तो ठीक, हम अधिकारी से पूछेंगे, आप कैसे, आप एक बार अधिकारी से पूछे, आप मेरे घर पे आके पूछे दोबारा। तुम्हारे घर से आए तभी तो खबर बनी है। नहीं, आप हमारे घर वालों ने तुमको व्हाट्सएप में फोटो दिया है, हमको हमें सबका क्यों आ रहा था? खबर होती है तो खबर बताई जाती है। अपने घर में दोनों रहते हो और तुम्हारे केवल में खबर लिखी गई है, पुलिस की एंटी खबर लिखी गई। क्या नाम है आपका? बॉबी, बॉबी, वीडियो बता रहा हूँ, बता दो हमें। क्या नाम है? ऐसे बात करो, ऐसे हेलो देखिए बस लुकी से, ये देखिए यहाँ पर थाना इंचार्ज बैठे हुए, ऐसे बस लुकी से बात हुई है। ये देखिए, ये है बॉबी पांडे, देख लीजिए, देख लीजिए, ये ऐसे बात होती है हमारे। ये देखिए, आप बोलिए। बोलिए, हमें क्या बोलना? हमें बोल दिया तो बोलना। मारेंगे, मान लीजिए, तो हमारे पत्रकार देख लीजिए, माननीय नरेंद्र मोदी जी, आप देख लीजिए, ठीक है सर, देख लीजिए, ये पत्रकार है, ऐसे बात हो रही है। वो ले लो, एप्लीकेशन ले लो, और वो पेपर ले लो पुराना। सर बता दो आपको, रिक्वेस्ट है, वीडियो नहीं बंद होगा, वीडियो नहीं बंद होगा, सब चलेगा, वीडियो नहीं बंद होगा। वो ले ली एप्लीकेशन वगैरह, ले ली ना अंकल से? नहीं अंकल को पता नहीं क्या ले लो एप्लीकेशन वगैरह, ले लो। हाँ ये सारे ले लो। ले लिया, दोनों है ना? नहीं, एक तो पुरानी है ना। हाँ ये दोनों ही दे दो, सर को दे दो। ये सर लीजिए, ये सर आपको चाहिए तो आप ले लीजिए। सर इसकी रिसीविंग वगैरह कुछ मिलेगी? कुछ रिसीविंग नहीं मिलेगी? नंबर है ना आपको कॉल करो। ओके सर, ठीक है सर, ठीक है सर। ये देखिए मारपीट हो रही है मेरे साथ, ये देखिए मारपीट, ये देखिए, क्या नाम है आपका? बात करवा दिया था अंकल जी। तो फिर देखिए मारपीट हो रही है मेरे साथ। ठीक है, वीडियो तो ऑन रखिए, ले लो। हमने सर से कोई बदतमीजी नहीं की, सर से आप पूछ सकते हैं, बल्कि वो पत्रकार हैं जो सर जांच, ठीक है, मैं भी पढ़ा लिखा हूँ सर, मैं समझता हूँ जांच करके, ठीक है सर। एक्चुअली बात ये थी कि पिछली बार मेरे घर में चोरी हुई, इसमें भाभी की मेरे गलत मतलब फंदा बना के जो है डाला गया, चोर आए थे, ठीक है सर। मर्डर, अटेम्प्ट टू मर्डर होना चाहिए केस, और कोई भी जांच पड़ताल नहीं सर, कोई भी, ठीक है। और इसके बाद जो है आप ऐसे मारने के लिए कर रहे थे, मार सकते हैं आप, आप बड़े ऐसे आप, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है सर। देखिए भाइयों, ये है हमारा थाना गंगा घाट, ये है पूरा, देख लीजिए आप लोग। माननीय नरेंद्र मोदी और हमारे जो यूपी के सीएम है योगी आदित्यनाथ जी, देखिए ऐसे बदसलूकी होती है हमारे यहाँ। अब भाइयों मैं आप लोगों का साथ चाहता हूँ, तो जो इसको शेयर कीजिए, मेरा साथ दीजिए, क्योंकि कल को आपकी माँ बहन सबके साथ भी हो सकता है ऐसा, भगवान न करे हो। तो आप देख लीजिए, मैं यहाँ शुक्लागंज उन्नाव थाना गंगा घाट से अब जा रहा हूँ, जहाँ पर मुझे मारने का भी हुआ, तो मैं वीडियो पॉज कर